और साथ ही गाय का दूध निकालने के लिए बच्चे को भी छोड़ा। बच्चे ने अपना काम किया और मैंने जल्दी जल्दी से अपना काम किया, जल्दी से टांगा मारा क्योंकि गाय बहुत ज़्यादा पूछे मारती है और लातें बहुत ज़्यादा मारती है। गाय का दूध निकालते हुए बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। मैंने गोडों के अंदर बाल्टी को दिया, जल्दी जल्दी से दूध निकालना शुरू कर दिया। मैं दूध निकालता रहा और गाय पूछे मारती रही। 2-3 दफ़ा तो अच्छी खासी जोर के लगी। ये छोटे छोटे थनों वाली गाय थी जिसको चोना सबसे ज़्यादा मुश्किल था। मेरे हाथ में थान आ ही नहीं रहे थे। इतने में बारिश होना शुरू हो जाती है और मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है और किसानों की जान मुट्ठी में आ जाती है। सुबह होती है, रात अच्छी खासी बारिश हुई होती है और हर तरफ पानी पानी था। मैं जानवर का जायजा लेने गया तो देखा मेरी शहजादी का बेड़ा गर्क हुआ पड़ा था। सारा मेकअप तहस नहस हो गया था और मेरी शहजादी के पिंक होंठ बिल्कुल खराब हो गए थे। मुझसे नाराज थी, कहती मुझे पार्लर लेके चलो। मैंने कहा यार मैं बेरोजगार हूँ।